आज आए हैं जी खेत में। ये जो किर्लोस्कर का लिस्टर इंजन चलते हैं आज। इसके ऐड में दिक्कत आ रही है। इसका ऐड का गैसकट फटा है आज जी, और इसको जो है खोलना स्टार्ट कर दिया। इसका तेल बंद कर दिया जी। इसकी टैप खोलने लग गए और इसका ऐड उतार के आपको दिखाते हैं कहाँ से इसका गैसकट फट रहा है। ये इसके बोल्ट खोल दीजिए ऐड के, चारों बोल्ट खोल के आपको इसकी प्रॉब्लम दिखाते हैं। ये इसका ऐड उतार दिया और ये देखो ये इसका गैसकट है, यहाँ से इसका गैसकट फटा हुआ था। और अगली वीडियो में आपको फिट करके दिखाएंगे। अगली वीडियो का इंतजार करें।